अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम बनाएंगे वाइट चनों वाले पुलाव। ठीक है, इसके लिए आधा किलो चने भिगो के रात रखे मैंने और अब धो के वॉश करके पानी डाल के इसको गलाने लगी हूँ। दोबारा दिखाती हूँ आगे क्या करना है। जी जनाब, चने हमारे बॉयल हो गए। एक प्याली घी कढ़ाई में मैंने अब डाल लिया। ठीक है, देगी तरीके से बना रही हूँ चनों वाले चावल। आप गौर से देखिएगा, खड़े गरम मसाले ये मैंने डाल के ना थोड़ा सा 1 मिनट ये कड़कड़ा लें। फिर 2 अदद प्याज हैं, ये देखिए मेरे पास कटे हुए 2 अदद प्याज। ये 2 मिनट करके फिर मैं प्याज डाल दूँगी। लाइट ब्राउन करके आपको दिखाती हूँ। ये जनाब लाइट ब्राउन हो गए। बड़ा टुकड़ा मैंने अदरक का लेके और 5-6 हरी मिर्चें मैंने इस तरह दरदरी सी कूट के रख ली थी, वो मैंने अब इसमें डाल के 2 मिनट इसको फ्राई करूँगी। फिर डालूँगी टमाटर। ठीक है, कच्चापन ताकि ये इसका ना अदरक का कच्चापन दूर हो। 1-2 मिनट इसको फ्राई कर लें। जी जनाब, लहसुन और हरी मिर्चें भी हमारी हो गई। अब 3 अदद टमाटर छिलके उतार के मैंने कटिंग कर लिए। ठीक है, वो डाल दिए। अब क्या करना है, 2-3 मिनट इसको मैंने फ्राई करना है। ठीक है, और एक बात, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो आपने लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करना है और शेयर भी करना है। ठीक है, नेक्स्ट दिखाती हूँ आगे क्या करना है। जी जनाब, टमाटरों को भी भून लिया। 1 चम्मच नमक का अब डाल के, ठीक है, और 1.5 टीस्पून मैंने ये रेड मिर्च का डाल दिया, पिसी हुई मिर्च। ठीक है, अब साथ ही साथ क्या किया, 1 गिलास मैंने एक लहसुन की बड़ा वो लेके पोती, उसको मैंने पूली में डाल के तो अच्छी तरह कूट के इसका पानी मैंने सारा ये हासिल कर लिया। छिलके हमने फेंक दिए और पानी निकाल लिया। 1/2 गिलास मैं स्लो आंच रखूँगी। 1/2 गिलास मैं ये पानी का लहसुन के पानी के साथ इसको भूनूँगी 10 मिनट। ठीक है, उसके बाद 1/2 गिलास फिर कब डालना है फिर मैं आपको आगे दिखाऊंगी। जी जनाब, 10 मिनट मैंने 1/2 गिलास पानी का आहिस्ता आहिस्ता छींटा लगा के तो भून लिया अपना मसाला। अब चने जो हमने बॉयल करके रखे हैं, ठीक है, वो सारे डाल के, ठीक है, और चावल भी साथ ही हमने डाल देने हैं। 1 घंटे से मैंने अपने 1 किलो चावल थे वो भिगो के बहुत अच्छे तरीके से रखे हुए हैं। ठीक है, उसको भी हमने अब साथ ही डाल देना है। जी जनाब, चावल मैंने अपने ऐड कर दिए। नमक हमारा इतना कम है, मैंने नमक भी डाल दिया। ठीक है, अब इसको लगाने लगी हूँ ढक्कन, फिर आगे दिखाती हूँ आपको। जी जनाब, बॉयल आना शुरू हो गया। ये लहसुन का पानी जो था इस टाइम पे आके ना ये हल्का हल्का हमने इसमें डाल दिया, जो हमने लहसुन का पानी बचाया था। ठीक है, 1.5 टीस्पून ज़ीरा, ये भी इसी टाइम पे आके आपने डालना है, पहले नहीं शामिल करना। अब इसको ढक्कन लगाऊंगी, थोड़ा आगे चल के दिखाती हूँ उसकी। जी जनाब, ये देखें माशाल्लाह, ये इतना सा पानी थोड़ा सा और कम होता है तो हम इसको लगा देंगे अब दम। ठीक है, 10 मिनट कम से कम इसको दम लगाएंगे तो फिर माशाल्लाह से हमारा पुलाव तैयार हो जाएगा। एक बात आपको बतानी थी, आलू बुखारा इमली आप डाल सकते हैं इसमें। मैंने अपने गले का प्रॉब्लम है, इस वजह से मैंने इन दोनों चीज़ों को नहीं डाला। आप डालेंगे तो इसका बहुत ज़्यादा फ्लेवर बढ़ जाता है। ठीक है, ये चीज़ आपको मैंने बतानी थी। अब मैं इसको लगाने लगी हूँ दम और फिर मिलती हूँ दम लगा के। जी जनाब, 10 मिनट हमारा दम आ गया। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये देखिए जनाब फाइनल लुक हमारी। बहुत मज़े के चावल खड़े खड़े, ये देखें एक एक दाना। ठीक है, ये देगी तरीका है जो आपको बताया है। इसी तरीके से बना के खाइएगा और कमेंट्स करके मुझे बताइएगा कि चावल आपको कैसे लगे। जितने देगों वाले हैं इसी तरह लहसुन का पानी सेंटर में शामिल करते हैं, ये याद रखिएगा। और एक अलहदा सी धीमी सी खुशबू आती है चावलों में, वो इसी की वजह से आती है। जब हम पानी सेंटर में आके
तो लहसुन का डालते हैं ना, तो इसी वजह से ये लहसुन की ना वजह से खुशबू आती है। बाकी मेरे चैनल को कहने की तो ज़रूरत नहीं है, लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और शेयर भी दोस्तों के साथ कीजिएगा। नेक्स्ट रेसिपी में इंशाल्लाह मिलती हूँ बहुत जल्द, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।